देखो हम तो आपके लिए क्या लाए हैं। ये ट्रक लेकर आए हैं, बहुत बड़े बड़े ट्रक। इनकी अनबॉक्सिंग करते हैं हम। ठीक है, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये देखो कितना बड़ा है। 10 टेरा 10 टेरा ट्रक। ये देखो कितना बड़ा ट्रक है, देखिए देखो। इसमें गड्ढा बैठो भी बैठी है, इसमें चलाया गया है। ये चलाता है ठीक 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 तो इसको हम देते हैं। इसकी एक्सप्लेनेशन करते हैं। ये गाड़ी इसको कर दो, फिर गाड़ी लगेगी। वाओ वाओ इसको ये है तो ये हाउस हो गया, क्या है? इसकी टेस्ट जाएगी, पहले जाएगा ट्रैक्टर। चले गया ये है चलो बाय। ये हमारे जेसीबी, ये जेसीबी बहुत बड़ी जेसीबी है, इसकी काम है। ये हमारे घर, इसको ये घर है, ये हमारी चंडी गाड़ी, और ये हमारा होम। दोनों होम है, दोनों होम हमारे घर का। देखो देखो हमारा घर, ये देखो इसमें ताला भी लग रहा, देखो साथ में, देखो ताला, इसमें भी ताला, ये देखो। ये हमारा
घर, ये दूसरा घर, ये पुनीत का घर है, ये हमारी गाड़ी है, ये हमारी जेसीबी है, जेसीबी हमारी, और ये हमारी, ये भी गाड़ी है हमारी, जीप है, ये जीप है। देखो कितनी अच्छी लग रही है जीप, और नई गाड़ी है जीप, ये जेसीबी अच्छी है। उसको देखो, ये है हमारा ट्रैक्टर, ये हमारा स्वराज ट्रैक्टर से हमारा, इसकी आवाज़ बहुत अच्छी है, चला दिखाएंगे बाद में हम। ये हमारा दूसरा ट्रैक्टर, महिंद्रा HMT ट्रैक्टर 735 सीसी में, इसकी है ट्रैक्टर। इसके बाद ये है खेत जोतना किसान ट्रैक्टर। किसान भाई थोड़ा सा हाथ मिला हमसे। किसान भाई देखो, हाँ ये गर्दन से कर ली, थैंक यू, सुन रहे हो? ओके, खेत जोतने जा रहे हो, जाओ। तो ये हमारा थार है, सिद्धू मूसेवाला की थार। सिद्धू मूसेवाला गाने सब आपने सुने होंगे, बहुत फेमस था, ये फिर फेमस था। और ये देखो थार है, कितनी अच्छी थार है, ये बड़ी बहुत बड़ी थार है। इसके बाद आ रही है ये हमारी ट्रक, 10 टायर ट्रक। ये ट्रक अच्छा लग रहा है मेरे को, नहीं आज आया था नया, ये मॉन्स्टर कार, ये मॉन्स्टर कार थी। Oh my God. आगे देखो ना खुला है।